Sir, I call the attention of the Minister of Chemicals and Fertilizer to the following matter of public importance, and I request that he may make a statement thereon. Situation arising out of shortage of fertilizers in various parts of the country and steps taken by the government in this regard. Yes, the Honourable Minister. अध्यक्ष जी, रबी मौसम 1 अक्टूबर 2007 से प्रारंभ होता है और 31 मार्च 2000 को समाप्त होता है। कृषि और सहकारिता विभाग, कृषि मंत्रालय ने राज्यों के परामर्श से उर्वरकों की मांग का अनुमान लगाया है, जो निम्नलिखित है। यूरिया 140.02 लाख मैट्रिक टन, DAP 49.13 लाख मैट्रिक टन, MOP 19.61 लाख मैट्रिक टन। उपर्युक्त आवश्यकता की तुलना में इस विभाग ने 155.59 लाख टन यूरिया, 55.28 लाख टन DAP और 22.6 लाख मैट्रिक टन MOP की आपूर्ति करने की योजना बनाई है। उपलब्ध सूचना के आधार पर इन तीनों उत्पादों की उपलब्धता और बिक्री को दर्शाने वाला विवरण अनुलग्न पर संलग्न है। यह देखा जा सकता है कि उपलब्धता हमेशा बिक्री से अधिक रही है। ऊपर उल्लिखित तीनों उत्पादों में से केवल यूरिया ही नियंत्रित वस्तु है। अन्य दो उत्पाद DAP और MAP नियंत्रण मुक्त है। किसानों के हित को ध्यान में रखते हुए सरकार तीनों उत्पादों की उपलब्धता पर निरंतर निगरानी रख रही है। जहां तक रबी 2007-08 का संबंध है, सभी राज्यों में यूरिया की स्थिति काफ़ी अच्छी है, जबकि DAP और MOP के संबंध में निरंतर बिक्री के लिए इनकी पर्याप्त मात्रा उपलब्ध कराई गई है, जिसे विवरण से देखा जा सकता है। जहाँ तक DAP का संबंध है, यह उल्लेख किया जाता है कि अमेरिका और ब्राज़ील जैसे देश जहां मक्का और गन्ने जैसी फसलों से एथलॉन का उत्पादन किया जाता है, इनकी मांग में काफ़ी वृद्धि होने के कारण विश्व भर में इसकी उपलब्धता पर जोर दिया जा रहा है। परिणाम स्वरूप विश्व व्यापार में DAP के साथ साथ इसकी मध्यवर्ती फास्फोरिक एसिड और इसके कच्चे माल रॉक फास्फेट के मूल्यों में तीव्र और अप्रत्याशित वृद्धि हुई है। इसके साथ ही पोत परिवहन प्रभारों में भी तेजी से वृद्धि हुई है। परंपरागत रूप से कंपनियों द्वारा फास्फोरिक उर्वरकों का आयात किया जाता है और इन्हें सामान्य व्यापार माध्यमों के जरिए वितरित किया जाता है। ऑनरेबल मेंबर्स हैव गॉट द स्टेटमेंट्स, दे कैन बी लेड ऑन द टेबल। यस, ऑनरेबल मेंबर डॉक्टर चिंतामणि। सर, आई हैव सीन द स्टेटमेंट गिवन बाय द मिनिस्टर एंड ऑल्सो द रिप्लाई ही मेड। Here I like to know from his own statement few clarifications. Yes, he said that he made plans to supply the fertilizer. I like to know what plans he made to supply the shortage of this fertilizer. Second clarification I like to know from his own statement. Yes, the position in all the states is very comfortable. I don't see any comfort in the states, sir. There is huge demand and there is a big crisis. I do not want to use the word, but there is a huge demand and farmers are in big distress. Third clarification I like to know from the minister. Yes, from his own statement, government stepped in and arranged for imports for the rabi season. I like to know, already rabi season started 2 months back, I like to know when the government stepped in to arrange the import of this fertilizer. And the fourth clarification I like to know from the minister. Yes, from his own statement, Department of Fertilizer made arrangements to ensure that all states receive adequate stocks. How the states are going to receive these stocks? Too much of private talks going on. Fifth, sorry, clarification I sorry, like to know. Sorry, honorable members, please. Last pair of his statement, government is fully alive and sensitive to the requirement of fertilizers by the farmers. And I do not know the drafting of the statement, sir. What is the government is fully alive? They should have used a better word. But today, sir,
conveniently, Honorable Minister, he has said that there is a shortage of fertilizer in the world. There is a steep increase of demand in Brazil and USA. That is why the shortage has come in India. But here, today, there is a big problem in every district, in every village. Farmers yes. not able to put their crops in. They are not able to go for transplantation of the crops. And I like to know from the minister, what is his short-term strategy? I like to know from the minister, what is his long-term strategy? Okay. For this chaos, I also like to know, who is accountable for this problem today? Who is accountable for this problem today? I like to go on record to say, today, sir, we are able to supply one bag of fertilizer today to the farmer. By next year, we will not be in a position to supply even 1 kg of some fertilizer next year, because there is a big shortage in the world and also in our country, and we are not taking strong steps to come out of this problem. Fertilizer is going to be a big shortage. Power is going to be a big shortage. And food grains also going to be a big shortage. I wanted to know how he is going to meet all these problems. What is his strategy? Thank power you. Power is not his jurisdiction. Pardon, sir? Power is not in his Yes, sir. Yes, sir. He can reply his own. Sir. Yes, he reply his own. Yes, certainly. Sri Avinash Rai Khanna. धन्यवाद सर थोड़ा रूल टूल कभी कभी रूल फॉलो कीजिए कभी कभी फॉलो कीजिए सर एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय क्योंकि आज अगर किसान की बात करते हैं तो किसान को हर चीज जो चाहिए उसकी समस्या है लेकिन उसके बावजूद भी वो अन्न पैदा करता है और केंद्र के भंडार में भेजता है लोगों को देता है लेकिन जितनी चिंता उसके बारे में होनी चाहिए सरकार उतनी चिंता नहीं करती सर डीएपी जो है जितनी डीएपी की इम्पोर्टेंस किसान के लिए है सर क्योंकि डीएपी जो है वो रूट को मजबूत करता है सर अगर डीएपी ना डाला जाए तो सारी ज़मीन जो है बंजर हो जाएगी जो डाटा जो स्टेटमेंट मंत्री जी ने हमें दी है उससे ऐसा लगता है कि किसानों को खाद की कोई समस्या ही नहीं है अगर समस्या नहीं है तो आज के समाचार पत्र जो पंजाब से छपे हैं उनको आप देख सकते हो कि कितने किसान आज सड़कों पर आके इस खाद के लिए लड़ने के लिए तैयार हैं अगर प्रोडक्शन ज़्यादा है और डिमांड कम है तो फिर समस्या किस बात की ये डाटे जो हैं सर ये हाउस को मिसलीड करने के लिए शायद किसानों को खुश करने के लिए दिए गए हैं अगर प्रोडक्शन है सेल कम है तो फिर खाद पड़ी किसके पास है ठीक है क्लैरिफिकेशन सर मैं माननीय मंत्री से जानना चाहता हूं कि अभी दिसंबर महीना जो है वो किसान के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है उसको तीनों खादों की जो है चाहे यूरिया है डीएपी है या एमओपी है इन खादों की बहुत जरूरत है क्या मंत्री जी सदन को अश्योर करेंगे कि आने वाले समय में किसान को इस खाद को लेने के लिए भाग दौड़ नहीं करनी पड़ेगी उसको सड़कों पर जाम नहीं लगाना पड़ेगा जो खाद है उसको आराम से मिल पाएगी सर एक क्वेश्चन मैं और पूछना चाहता हूँ yes. हर ये जो है ये एक समय की बात नहीं है हर फसल में खाद की जरूरत है yes. तो क्या केंद्र सरकार कोई ऐसा प्लान बनाएगी कि आने वाले समय में किसान को उसका खाद जो है वो आराम से मिल पाए अगर हम सिर्फ जब डिमांड आए उस समय हम इम्पोर्ट करें इम्पोर्ट करने के बाद काफ़ी सामान सर काफ़ी खाद जो है अभी तक इसलिए पोर्ट के ऊपर पड़ी है क्योंकि अनाज पोर्ट से नहीं उठाया गया जो इन्फॉर्मेशन है सर उसके मुताबिक कम से कम 4 महीने और लगेंगे जो इम्पोर्टेड वीट पोर्ट के ऊपर पड़ा है तो इन 4 महीनों में खाद को उपभोक्ता के पास किसान के पास कैसे पहुंचाया जाएगा सर मैं माननीय मंत्री से जानना चाहता हूँ कि खाद की कमी ना आए सरकार इसके लिए जो लॉन्ग टर्म प्लान है वो क्या जो है बनाना बनाएगी उसके okay. लिए सदन को बताया जाए धन्यवाद ठीक है काली प्रश्न पूछिए प्लीज श्री चंद्रमणि त्रिपाठी नॉट प्रेजेंट डॉक्टर लक्ष्मीनारायण पांडे माननीय मंत्री महोदय का वक्तव्य देखा मैं जानना चाहता हूँ कि मध्य प्रदेश राज्य को जैसा कि आपने अपने विवरण में दिया है
पर्याप्त मात्रा में रासायनिक रोग की उपलब्धि कराई, लेकिन राज्य सरकार का कथन है कि उन्हें समय पर ये खाद नहीं मिले और उसके कारण वहाँ पर काफ़ी संकट रहा। इस बारे में वहाँ का प्रतिनिधिमंडल भी आपसे मिला था और आपसे अनुरोध किया था कि जो खाद नहीं पहुँच रहा है वो समय पर पहुँचे। मैं जानना चाहता हूँ कि जो सिंगल सुपर फास्फेट है या DAP है या आपका यूरिया है, इनकी उपलब्धता के बारे में जो वर्तमान में आपके संयंत्र काम कर रहे हैं, लगभग देश के अंदर बड़े 56 कारखाने तथा छोटे 72 कारखाने काम कर रहे हैं, उन कारखानों में जो उत्पादन होता है आप सीधे उनको सब्सिडी देते हैं। मैं माननीय मंत्री महोदय से जानना चाहता हूँ, क्या सत्य जी आप राज्य सरकार ये सीधे किसानों को देने का प्रयास कर रहे हैं या इसके बारे में कोई विचार हुआ है? क्योंकि सीधे किसानों पर देने में दो लाभ हैं, एक तो है कि जो आप दुरुपयोग हो रहा है सब्सिडी का, सिंगल सुपर फास्फेट का भी ले रहे हैं, DAP का भी ले रहे हैं और दोनों मिला करके जिस तरह से उसका ठीक उपयोग नहीं हो रहा है, इसकी कोई जांच पड़ताल भी वास्तविक नहीं है। पहला प्रश्न तो मेरा ये है कि क्या मध्य प्रदेश राज्य को या अन्य राज्यों को समय पर जितना उन्होंने खाद मांगा, रासायनिक उर्वरक मांगा है, वो उपलब्ध कराया है? यदि उपलब्ध कराने में कोई कठिनाई है तो किस प्रकार की है? दूसरा, क्या आप किसानों को सीधे सब्सिडी उपलब्ध कराना चाहते हैं और क्या इन खादों की गुणवत्ता के बारे में कोई आपकी नियंत्रण एजेंसी है जो ये देख सके कि वास्तव में उचित मात्रा में, क्योंकि सिंगल सुपर फास्फेट में और दूसरी चीज़ें मिला दी जाती है और उसके कारण वो खाद के अंदर जो गुणवत्ता आना चाहिए वो नहीं आती है, ठीक इसी प्रकार से DAP में और अन्य में भी, इस गुणवत्ता की जाँच के बारे में आपकी प्रणाली क्या है और क्या समय समय पर आप इस गुणवत्ता की जाँच करते हैं और यदि की है तो क्या उन उर्वरक उत्पादकों को के प्रति कठोर कार्रवाई आपने की है या कार्रवाई की है? Yes, Sri Giridhar Lal Bhargav. मान्यवर, आपने स्टेटमेंट दिया है और उसमें स्वयं ने आपने स्वीकार किया है कि सभी राज्यों में यूरिया की स्थिति काफ़ी अच्छी है, ये आपने गलत बयानी की है। मैं समझता हूँ जो भी खाद प्राप्त होता है वो ठीक प्रकार से वितरित नहीं हो पा रहा। अब आपने वक्तव्य में इतनी सी बात कह के राज्य सरकार पर डालना चाहेंगे तो बात अलग है, लेकिन मैं निश्चित रूप से कहता हूँ यूरिया भी नहीं मिल पा रहा है और इसकी बिक्री की भी पर्याप्त व्यवस्था नहीं है और DAP भी नहीं मिल पा रहा है। और आपने अंत में कहा कि व्यवस्थाएँ की हैं, करेंगे, सरकार किसानों की उर्वरक संबंधी जरूरतों के प्रति पूरी तरह सचेत और सजग है। अभी सरकार कौन सी सरकार, तो आप ही की है ये सरकार। राज्य सरकार पर आप डालना चाहें, अन्य सरकारों पर डालना चाहें तो बात अलग है, सरकार तो मैं तो आपको मानता हूँ, आपकी जिम्मेवारी है तथा सुनिश्चित करने के लिए सभी प्रयास कर रही है और उन्हें आपूर्ति समय पर की जाएगी। तो मेरा मतलब आपूर्ति समय पर कब की जाएगी, जब खेती बर्बाद हो जाएगी तब? बिजली की बात मैं आपसे कर नहीं रहा हूँ, राजस्थान में बिजली कटौती बार बार हो रही है, केंद्र सरकार हमको बिजली नहीं दे पा रही है, उस संबंध में मैं आपका विचार नहीं व्यक्त कर रहा हूँ। मैं तो चाहता हूँ जो खाद जो मिलना चाहिए वो ठीक समय पर मिले। राजस्थान में इस समय राजस्थान का किसान दुखी है, न उसको समय पर खाद मिल रहा है, न समय पर बिजली मिल रही है और मैं समझता हूँ खेती बर्बाद हो रही है। इसलिए आप निश्चित रूप से राजस्थान सरकार को भी ठीक प्रकार से उनको खाद ये दोनों तीनों प्रकार के जो खाद हैं मिल जाएं। और जो सरकार नहीं काम कर रही है, मान लीजिए राजस्थान सरकार तो काम कर रही है, मैं समझता हूँ उनको भी ठीक करने की जिम्मेवारी आपकी आती है। इसलिए मेरी आपसे हर प्रकार से मेरी प्रार्थना है कि राजस्थानी नहीं, अन्य जो प्रदेश हैं वो भी आज दुखी हैं इस खाद के मामले में और खाद का विभाग आपके पास। इसलिए मेरी आपसे प्रार्थना है, आपने क्या व्यवस्था राज्य सरकारों पर आरोप नहीं लगाते हुए आपने क्या व्यवस्था केंद्र सरकार ने इन उर्वरक खादों को देने के बारे में ठीक समय और मिल जाए। अब वो जहाँ बांध कहीं जो खाद आता है वो खाद वहाँ पर पड़ा सड़ रहा है, मैं समझता हूँ और भी शायद उर्वरकों से पैदा हो रही छठ जाने के कारण से। इसलिए मैं समझता हूँ निश्चित रूप से आप खाद सारे जितने देश के जो प्रांत हैं उन सबको ठीक समय पर खाद मिल सके, ये मेरी आपसे प्रार्थना है। और राजस्थान के साथ साथ अन्य प्रांतों में भी ठीक प्रकार का खाद मिले, ठीक समय पर मिल जाए, ये आपसे अनुरोध है। और आप निश्चित रूप से सारी सरकारों को ठीक प्रकार से खाद दे पाएंगे
इसमें क्या प्रयास आपने किए हैं, ठोस प्रयास आपने किए हैं, वो आप बताने का प्रयत्न करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद ऑनरेबल मिनिस्टर। माफ कीजिए, इसमें नहीं देंगे। नहीं, आई वॉन्ट अलाउ। Then I will adjourn the house, come to the next issue. What is all this? Can you claim as a matter of right? Nay, I'm nahi dega. I won't give it. No, I cannot transform into a debate. So many members want to put questions. No. What? Will you take your seats? Please take your seat. Please, you never bothered to give any notice. You have never bothered. Those honorable members have given according to rules. 5 names have been selected. I have already announced I will not do this. Very well, the minister need not reply. If you don't want to hear his reply, no. I will not give it. Mr. Uday Singh, you are behaving in a very unfortunate manner. You cannot raise any time without my permission, anything you like. Abide here. Why didn't you bother to give a notice and come here? You never bothered to give any notice. Your state is in fire. Sorry, I won't allow. Aap jo kuch gussa ho jiye, hum nahi dega. I will not give it. Please sit down. I won't give it, I've said. You are defying the chair, Mr. Nikishtadev. Please. Don't defy it. That is not a proper notice. Only 5 members are allowed. Yes, the Honorable Minister. No, sir. Sorry, I won't allow anybody. I have said that. No, I won't. I will not allow Mr. Krishnadas. You are deliberately defying me. You are defying me. By saying no, sir, it doesn't make him anything. Sit down. I won't allow today, Prabhunath ji. Please, maaf kijiye humko. Nahi, hum sunega nahi. Nahi sunega ban. Okay. Theek hai. I'm at the end. Chaliye, baithiye to. Ab log baithiye. Baithiye. See, I have been inviting all attention. And when I find this is an important issue, I have given a call attention that. I never received any notice from anybody. You are so concerned. Please take your seat. Don't interrupt the chair. Bad habit. Agrah karne se hi nahi hoga. Hamara agrah bhi aaye thoda kuch bolne ke liye. Ab baith jaiye. Oh, notice mein I am not bound. You are also behaving in this manner. Sit down. A new member, you are trying to compete with them. सुनिए, आपको हम विनती करते, ये कोई किसी को कोई नोटिस भी नहीं था 193 का डिस्कशन के लिए. I would have been very happy. Now I announce at the first meeting of this session to all the honorable leaders that this will be in this call attentions. I will give as many as possible, which never was done in the past. How many I have given, even this session, almost 2 every day. Today I have given one because another honorable minister is absent. There would have been 2 met. I requested everybody, there is a procedure. When there is one member only, I go up to 5 or something like that. Here 5 members, honorable members are there. I have given a notice. Now you want to take advantage of another honorable member's efforts to have a proper discussion, a call attention, and I have allowed it. You want to make it a general discussion, and today you are all shedding tears for your party, for the peasants in your constituency. Honorable Minister, please cooperate. हम आपको हाथ जोड़ से विनती करते हैं. आप भी नोटिस दीजिए. कल नोटिस दीजिए आपको. हम देगा आपको. That is precisely किसको 5 बनाएगा. कहे नहीं. सॉरी नो. सॉरी मिस्टर कृष्णदास, आई थिंक यू बेटर टेक अ कॉपी ऑफ द रूल बुक एंड रीड इट. इसका नोटिस नहीं बोलता कॉल अटेंशन का.
अध्यक्ष जी, देयर आर फाइव अनदर नाइन मेंबर्स। अध्यक्ष जी, यस ऑनरेबल मिनिस्टर स्टेटमेंट विल बी रिकॉर्डेड, नथिंग एल्स। नो आई वोंट अलाउ मिस्टर कृष्णदास, यू आर डिफाइंग मी डेलिबरेटली। नहीं, वो पुराना जमाना था, पुराना जमाना। अध्यक्ष जी, पुराना जमाना था। हम नहीं देगा, आप काल शून्य काल के नोटिस दीजिए, हम अलाउ करेंगे। अध्यक्ष जी, नहीं सॉरी सॉरी सॉरी, आपको माफी मांगते हैं, जोर हाथ से माफी मांगते हैं, अब क्या करें। थैंक यू फॉर योर सजेशन, आई रिजेक्ट इट, आई हैव रिजेक्टेड इट। थैंक यू, आर वेरी कॉप प्लीज प्लीज लेट अस बिहेव इन ए रेस्पॉन्सिबल मैन। हम इतना सहयोग करते हैं, आप लोग का कोई रिप्लाई नहीं है, कोई रिस्पॉन्स नहीं होते आपको। इतना करके आप प्रभुनाथ जी प्लीज टेक योर सीट, प्लीज यू आर ए लीडर ऑफ एन इम्पोर्टेंट पार्टी। चल यस मंत्री जी प्लीज जब। अध्यक्ष जी, आपको हम अपील करते सबको, थोड़ा थोड़ा हाउस चलाने दीजिए, तो चेयर को फेंक दीजिए ना। अध्यक्ष जी, मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं और अपने माननीय सदस्य डॉक्टर चिंता मोहन जी को, अविनाश चंद खन्ना जी को, लक्ष्मी नारायण पांडे जी को, गिरधारी लाल भार्गव जी को और तमाम सदस्यों को कि जिन्होंने इस महत्वपूर्ण विषय को पर नोटिस दिया और आपने कॉलिंग अटेंशन के रूप में, ध्यानाकर्षण प्रस्ताव के रूप में जज को स्वीकार किया। और नहीं, हमारे हमको कोई आपत्ति नहीं है, आप फुल डिस्कशन करना चाहें अध्यक्ष की अनुमति से तो मैं उसके लिए भी तैयार हूँ, हमारे लिए। नथिंग विल बी रिकॉर्डेड एक्सेप्ट द ऑनरेबल मिनिस्टर। तो सर, अनलेस परमिटेड बाय मी। सर, सबसे बड़ी बात है कि मैं चाहता हूँ कि थोड़ा सर यदि आपकी आज्ञा हो तो मैं डिटेल में इसमें जाने का मैं कोशिश करूँगा, चूँकि ये मामला कोई एक साल का नहीं है, हर साल जब आता है फर्टिलाइजर का समय आता है, चाहे इस पक्ष की सरकार हो उस पक्ष की सरकार हो, ये मामला हमेशा उठता रहता है। और बहुत से साथियों ने कहा कि हमने इसमें जो है अपने वक्तव्य में राज्य सरकार के ऊपर में हमने जो है आरोप लगाया है, हमने कहीं कोई किसी के ऊपर में आरोप नहीं लगाया है। मध्य प्रदेश के हमारे साथी ने कहा, मध्य प्रदेश के साथी ने कहा कि मध्य प्रदेश में हाय तोबा मच रहा है, किसान जान दे रहे हैं, ये कर रहे हैं। और मैं ऑन रिकॉर्ड कहता हूँ कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री आज से क्या कहते हैं 20 दिन पहले आए थे मेरे पास में, और कुछ कहने के लिए नहीं आए, सिर्फ यही कहने के लिए आए कि पासवान जी, जिस तरीके का आपने व्यवस्था किया है फर्टिलाइजर का, हमको कोई शिकायत नहीं है, हम केवल आपको थैंक्स करने के लिए हम आपको यहाँ आए हैं और दूसरा कोई काम करने के लिए नहीं आए हैं, और आए हमारे यहाँ चाय पिए और चाय पी करके क्या कहते हैं जाने का काम किए। मब जो पंजाब के चीफ मिनिस्टर हैं, पंजाब के चीफ मिनिस्टर ने क्या कहते हैं कि यही क्या कहते हैं कहने काम किया। सर, मैंने स्टेटमेंट दिया है, अब इस स्टेटमेंट को मान्य सदस्य को, इसमें कोई भी जिस राज्य का सर आपके पास में भी स्टेटमेंट है, जिस राज्य का भी आप देखेंगे, जो उपलब्धता है और जो बिक्री है, दोनों में यदि मान लेते हैं कहीं बिक्री ज़्यादा हुआ हो या उपलब्धता के बराबर भी हुआ हो तो हम उसके लिए दोषी हैं। और यदि उपलब्धता आपके पास में है और बिक्री आप नहीं कर रहे हैं और उसके बाद हमारे ऊपर में आरोप क्या कहते हैं कि लगा रहे हैं, तो मैं समझता हूं कि यह उचित नहीं है। और यदि ये हमारा स्टेटमेंट यदि गलत है, एक मिनट पहले प्लीज प्लीज आप एक मिनट पहले आफ्टरवर्ड डॉक्टर पांडे यू कैन आस्क आफ्टरवर्ड आपको। अच्छा सर, यदि हमारा ये यदि आपको माननीय सदस्य को, हम लोग 77 से यहाँ मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, हम लोग भी अपोजिशन में रहे हैं, सरकार में हैं, यदि आपको पूरा का पूरा अधिकार है, जो SMS हमारा FMS से जो है, जो फर्टिलाइजर मॉनिटरिंग कहते हैं कि जो सिस्टम है और जिसके तहत आज कोई चीज़ हमारा सीक्रेट नहीं है, हम सारे चीज़ को वेबसाइट के ऊपर में क्या कहते हैं डाले हुए हैं। पहले होता था कि स्टेट में मामला पहुंच जाता था तब हम सब्सिडी देते थे, अब हम जो है डिस्ट्रिक्ट में जब पहुंचता है खाद फर्टिलाइजर तब हम उसको सब्सिडी देने का काम करते हैं। और ये पूरा का पूरा आपके पास में है, यदि ये गलत है, आपको पूरा अधिकार है कि हमारे खिलाफ में आप प्रिविलेज मोशन लाइए, हम कोई भी दंड भुगतने को तैयार नहीं हैं, हाँ तैयार हैं, लेकिन सीधे कह देना कि साहब क्या कहते हैं कि बिल्कुल क्या कहते हैं कि ये है वो है, कोई सफ़ेद झूठ है या झूठ है, मैं इससे सहमत क्या कहता हूँ नहीं हूँ।
हम लोग मॉनिटरिंग करते हैं, जिस तरह आप हमसे पूछते हैं क्रिटिकल रूप में, उसी तरीके से हम भी अपने डिपार्टमेंट में उसी तरीके से क्या करते हैं, सारी चीज़ का अध्ययन करते हैं। सर, मैं आपसे कहना चाहता हूँ, 10-15 मिनट का मैं आपका टाइम लूँगा इसमें, और मैं चाहता हूँ कि इस पर क्या कहते हैं कि सदन गंभीरतापूर्वक क्या कहते हैं विचार करिए। हमारे पास में सर जो है प्रोडक्शन कितना है, हमारे पास में प्रोडक्शन जो है यूरिया का, हमारे पास में प्रोडक्शन है 200 लाख टन का है, यूरिया का प्रोडक्शन 200 लाख टन का है। डीएपी का जो हम प्रोडक्शन करते हैं 46 लाख का हम क्या कहते हैं कि प्रोडक्शन क्या कहते हैं करते हैं, बाकी हम क्या कहते हैं कि इम्पोर्ट करते हैं। इम्पोर्ट हम कितना करते हैं, हम इम्पोर्ट करते हैं यूरिया का जो है, जहां 2004-05 में 6 लाख टन का इम्पोर्ट होता था, आज उसका इम्पोर्ट बढ़ करके 73 लाख टन हो गया है। डीएपी का जहां इम्पोर्ट हम करते थे 2003-04 में 7 लाख टन का करते थे, आज 30 लाख टन का हम इम्पोर्ट करते हैं। एमओपी का इम्पोर्ट जहां करते थे 25 लाख का, वहीं आज हम इम्पोर्ट कर रहे हैं 36 लाख टन का इम्पोर्ट क्या कहते हैं कर रहे हैं। जो बिक्री सर होती थी, वो बिक्री जो है 2000 क्या कहते हैं कि जहाँ 2003-04 में यूरिया का बिक्री होती थी 195 लाख टन का, आज उसकी बिक्री हो रही है 264 लाख टन का। जो डीएपी का बिक्री होता था 55 लाख टन का, आज उसकी बिक्री हो रही है 85 लाख टन का। एमओपी की बिक्री जो होती थी 16.47 लाख टन का, आज हो रहा है 33.78 लाख टन का। एक कॉम्प्लेक्स का जो हमारे अंदर में नहीं है, उसका हम मॉनिटरिंग भी नहीं करते हैं, उसका जो है 47.57 लाख टन का होता था, आज 74.82 लाख टन का जो है उसका हो रहा है। अब सर हम आपको बतलाते हैं कि जो हमारा डिमांड है वो डिमांड हमारा कितना बढ़ने वाला है। 2011-12 में जा करके जो है यूरिया का डिमांड हमारे पास में हो जाएगा 287 लाख टन का। प्रोडक्शन हम करते हैं 200 लाख टन, हमारा डिमांड जाकर के होने वाला है 287 लाख टन, मतलब हम ये सारे के सारे जो है इंपोर्ट करेंगे। उसी तरीके से डीएपी का जो है 95 लाख टन जो है इंपोर्ट हमको क्या कहते हैं करना पड़ेगा, अभी क्या कहते हैं कि आवश्यकता होगी, अभी 79 लाख टन का आवश्यकता है और 95 होगा। उसी तरीके से सर कॉम्प्लेक्स का जो है 77 से बढ़ करके 93 लाख टन का क्या कहते हैं हो जाएगा। हाँ, आप सरकार को सरकार चाहे इस पक्ष की हो उस पक्ष की हो, हम सब्सिडी दे रहे हैं। अब सब्सिडी में 45,000 करोड़ रुपया हम दे रहे हैं। किसान का जो एमआरपी है, जो किसान का मूल्य है, उसको हमने बढ़ाने का काम नहीं किया है, चाहे वो ये यूरिया का हो, चाहे डीएपी का हो, चाहे एमओपी का हो। जिस रेट पर किसान को 3 साल पहले 4 साल पहले मिलता था, आज भी उसी रेट पर क्या कहते हैं कि हम उसको दे रहे हैं। लेकिन आप यदि सर देखेंगे ये इंटरनेशनल प्राइस जो है, इंटरनेशनल प्राइस कितना बढ़ गया है कि जहां 2003-04 में सर 156 रुपया मिलता था, 156 ये यूएस डॉलर मिलता था प्रति टन, आज बढ़ करके हो गया है 407, 156 से बढ़ करके 3 साल में 4 हो गया है 407। डीएपी मिलता था सर 203 डॉलर प्रति टन, आज हो गया है उसका कीमत 600 डॉलर प्रति टन। एमओपी जो मिलता था 123 डॉलर, वो मिल रहा है 325 डॉलर। हमारे ऊपर में बहुत फाइनेंस मिनिस्ट्री से लेकर के हर लोगों का रहा है कि साहब 4 गुना दाम बढ़ गया है, आप क्या कहते हैं कि कीमत उर्वरक का क्यों नहीं बढ़ा रहे हैं। हम लोग किसान के हित में कह रहे हैं कि नहीं, एमआरपी का कीमत जो किसान को मिल रहा है डीएपी एमओपी या जो यूरिया का, हम उसी कीमत पर क्या कहते हैं कि बेचने का काम जो है हम करेंगे, और उसी कीमत पर क्या कहते हैं कि बेच रहे हैं। अब सर फर्टिलाइजर सब्सिडी यदि आप देखेंगे तो फर्टिलाइजर सब्सिडी जहां 2003-04 में 8,509 रुपया सब्सिडी क्या कहते हैं कि था, उसे वो आज क्या कहते हैं यूरिया पर आज 25,654 रुपया हो गया। ये एमओपी पर जो है डीएपी पर सर 3,326 रुपया था, आज बढ़ करके 20,005 रुपया हो गया। जो टोटल सब्सिडी जो सर था वो था 11,835 रुपया 2003-04 में, और वो सब्सिडी जो है किसान के हित में जो है आज बढ़ करके हो गया है 45,659 रुपया जो है हो गया है, 45,659 करोड़ रुपया क्या कहते हैं कि हो गया है। अभी तक भी इतना होने के बावजूद भी जहां हमारा डीएपी का जो कॉस्ट है, जो इम्पोर्टेड प्राइस है डीएपी का इम्पोर्टेड प्राइस सर हमको पड़ता है 27,600 रुपया, और जो घर में हम बनाते हैं देश में बनाते हैं उसका पड़ता है 18,155 रुपया प्रति टन, लेकिन हम किसान को दे रहे हैं केवल 9,350 रुपया प्रति टन।
एमओपी सर हम इम्पोर्ट करते हैं 12,323 रुपया प्रति टन में करते हैं और किसान को दे रहे हैं सिर्फ 4,455 रुपया में। यूरिया सर हम इम्पोर्ट करते हैं 17,780 रुपया में। घर में हमारा जो यहाँ डोमेस्टिक हमारा प्रोडक्शन होता है वो 11,674 रुपया में बनता है, लेकिन हम किसान को दे रहे हैं केवल 4,830 रुपया में हम किसान को देने का क्या कहते हैं काम कर रहे हैं। अब उसके बाद मान लेते हैं कि सर जो हमारा जब इसके ये सारी चीज़ों के बाद अब सर आता है ये हमारा आपका फैक्चुअल है। अब हमारे ऊपर में ये कहा जा रहा है कि साहब सिस्टम क्या है। सिस्टम ये है 1992 के पहले जितने फर्टिलाइजर थे, चाहे यूरिया थे, चाहे DAP थे, चाहे MOP थे, सारे सरकार के कंट्रोल के अंतर थे। अभी क्या हो गया 2003 तक जो है जो यूरिया जो था वो पूरा सरकार के कंट्रोल में था। 2003 में यूरिया का 50% कंट्रोल कर दिया गया, 50% डी कंट्रोल कर दिया गया। आज के डेट में जितने हमारे कहते हैं फर्टिलाइजर्स हैं सारे के सारे फर्टिलाइजर जो हैं डी कंट्रोल में हैं। डी कंट्रोल का मतलब होता है जैसे ग्लास है, लोटा है, थाली है, बाजार में जाइए पैसा दे करके कहते हैं खरीदिए। हम लोग उससे ज़्यादा हमारे पास में सिर्फ 50% जो यूरिया का है मूव जो होता है वो हम अपने कंट्रोल में रखते हैं, लेकिन फिर भी हम मॉनिटरिंग सिस्टम सब जगह क्या कहते हैं कि लागू किए हुए हैं। FMS हम बनाए हुए हैं, हम हर जगह पर हम पहले था कि राज्य के अंतर्गत पहुँच जाता था माल, यूरिया ये फर्टिलाइजर पहुँच जाता था, सब्सिडी निकाल लेता था। इसमें उसको जो है कंपनी को बहुत जगह हम लोगों को शिकायत मिली। हम लोगों ने वेबसाइट खोला, वेबसाइट का यदि नंबर लोग देखना चाहेंगे तो हम वेबसाइट का नंबर भी दे सकते हैं कि जो है उर्वरक का हमारा जो वेबसाइट है उसके मुताबिक जो है ये www.urvalak.co.in. कोई भी देख सकता है कि जिसमें कितना माल गया है, कब गया है, कहां गया है, कैसे गया है, किस स्टेशन पर पहुंचा है। हमारा काम है अभी जो आप कह रहे हैं कि DAP कह रहे हैं, DAP के संबंध में मई महीना में सारे के सारे सर सब जितने भी हमारे क्या कहते हैं कि थे सबको हम लोगों ने खबर कर दिया था कि DAP का ऐसी बात नहीं है कहीं कमी है, लेकिन हाँ हम लोगों ने DAP के संबंध में राज्य सरकार को पत्र लिखा था कि देखो प्राइवेट कंपनी के साथ में सर दिक्कत क्या है कि रोज दाम बढ़ रहा है। आज दाम जो DAP का बढ़ रहा है, यूरिया का बढ़ रहा है, कल उससे ज़्यादा हो रहा है। हम उसके साथ में एग्रीमेंट करते हैं, साल भर का एग्रीमेंट करते हैं। अब वो सोच रहा है कि दाम बढ़ने वाला है, वो सबसे देख रहा है कि सबसे जो कम मुनाफा वाला जो कोई डिपार्टमेंट है वो समझता है कि सबसे कम मुनाफा वाला खाद है, और इसीलिए सर 15 साल में कोई एक नया खाद का कारखाना नहीं लगा। जो खाद के कारखाने थे NDA के सरकार में उसको बंद कर दिया गया, चाहे क्या कहते हैं चाहे वो चाहे एक मिनट जब तक मैं था तब तक बंद नहीं हुआ था। जब मैं हटा मैं लड़ते रहा, जब हट गया तो बंद कर दिया गया। और बंद कौन कौन किया प्लीज आई डोंट वांट टू इंडल्ज इन दिस थिंग्स। सर पश्चिम बंगाल में हल्दिया था। अब बैठ जाइए, डोंट इंटरप्ट। The minister is replying, honorable minister. Sir, only his statement will be recorded. Sir, पश्चिम बंगाल में हल्दिया था, बंद पड़ा हुआ है। दुर्गापुर बंद पड़ा हुआ है। ये आपका बिहार में बरौनी का कारखाना बंद हो गया, सिंदरी का कारखाना बंद हो गया, रामागुंडम का कारखाना बंद हो गया, गोरखपुर का कारखाना बंद हो गया, तालचर का कारखाना बंद हो गया। गोरखपुर बोल दिया। What are you saying? Don't interrupt. Please. पहले हल्ला मत करो भाई। दिस इज वेरी इम्प्रॉपर। द मिनिस्टर इज रिप्लाइंग, यू डोंट वांट टू हियर हिम। नो, प्लीज सिट डाउन, प्लीज टेक योर सीट। आप हाथ सर प्लीज टेक योर सीट। सर मैं व्हाट इज ऑल दिस गोइंग ऑन, इतना ही कह रहा हूँ कि 2003 में FCI और HFC के जो कारखाने थे वो सारे के सारे कारखाने बंद कर दिए गए। और आपको धन्यवाद देना चाहिए UPA गवर्नमेंट को कि हमने उन सारे कारखानों को खोलने का निर्णय लिया है और प्रत्येक कारखाना में 1 मिलियन टन 10 लाख टन हम पैदावार करेंगे और आठों सर प्लांट में 80 लाख टन का क्या कहते हैं कि सर पैदावार क्या कहते हैं कि होगा। हम ये बताना चाहते हैं
सर सर दूसरी बात मैं कहना चाहता हूं, सर मैं दूसरी बात कहना चाहता हूं कि हमारा काम है सर, हमारा काम है स्टेट में भेज देना। अब स्टेट के बाद जो है हमारे पास में कोई एजेंसी नहीं है, हमको प्राइवेट सेक्टर वालों ने कहा कि हम 10 से 12 लाख टन आयात करेंगे, अब करते थे। इस बार उन्होंने कहा कि साहब ये सिचुएशन है, हम 10 से 12 लाख टन नहीं करेंगे, एक लाख टन उन्होंने एक पॉइंट कुछ लाख टन उन्होंने किया ये खरीफ में, और उसके बाद क्या कहते हैं कि 3.6 लाख 1.64 लाख टन किया उन्होंने रबी में, और 3.6 लाख टन उन्होंने आयात करने का आश्वासन दिया ये रबी के फसल में। हमने आईपीएल वालों से कहा, आईपीएल वालों ने कहा, हमने कहा कि आप करो इंपोर्ट, उन्होंने कहा कि इंपोर्ट करेंगे, लेकिन उन्होंने कहा कि मेरे पास में इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, उनके पास में प्राइवेट वालों के पास में सब जगह ये डीलर है, फलना है, हमारे पास में नहीं है। हम लोगों ने मई महीना में स्टेट गवर्नमेंट को बुला करके कहा कि साहब आप लोग ऐसा करो कि अपना अपना क्या कहते हैं कि नेटवर्क क्या कहते हैं कि आप तैयार करो, पैसा हम आपको दे रहे हैं, ट्रांसपोर्टेशन का चार्ज भी दे रहे हैं आपको क्या कहते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी मान लेते हैं कि सर स्टेट में पहुंच जाए, यदि मान लेते हैं कि गया में पहुंच गया और औरंगाबाद में नहीं पहुंचा है, इसके लिए रामविलास पासवान जिम्मेवार है, सही बात, इसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट जिम्मेवार है, और राज्य सरकार देखिए बार बार ये लोग कहते थे रेक रेक रेक, हमने पता लगाया है रेक की कमी सर नहीं है, रेलवे से रेक दिया जाता है, थोड़ा बहुत माल उठाने में दिक्कत हो, लेकिन एक क्या बात हो रहा है, नो नथिंग विल बी नो, नो सॉरी नो आई इज नॉट अलाउड, नो डोंट रिकॉर्ड एनी इंटरप्शन सर, अब सर मैं प्लीज आप भी बैठे सर एक मिनट, लेकिन यस ओनली ऑनरेबल मिनिस्टर स्टेटमेंट विल बी रिकॉर्ड, लेकिन सर सामान पहुंच जाता है सामान, अब वहां मान लेते हैं कि क्यू में लगा हुआ है, एक स्टेशन पर लगा हुआ है, आप क्या कहते हैं कि आप कहते हो कि हमको क्या कहते हैं सीमेंट उतार दो, आप कहते हो कि हमको पहले क्या कहते हैं कि अनाज उतार दो, आप क्यों नहीं कहते हो फर्टिलाइजर को भी हमको प्रायोरिटी में दो, आपको पूरा का पूरा अधिकार है कि गाजियाबाद में फर्टिलाइजर पड़ा हुआ है, सुनिए गाजियाबाद में फर्टिलाइजर पड़ा हुआ है और कानपुर में क्राइसिस है, राज्य सरकार को पूरा का पूरा अधिकार है कि रेलवे से रिक्वेस्ट करे कि साहब किसी इसको डाइवर्ट करके आप क्या कहते हैं कानपुर में भेज दो, हम जो है, और उसके बाद उसके मिस्टर रामकृपाल यादव दिस इज नॉट द वे टू बी, देखिए तो इनको जाना चाहिए, इनको हम बाहर भेजेंगे, व्हाट आर यू डूइंग, I am giving a warning. Sir, if anybody does behave like this, I will ask him to go. Sir, karega kabhi to kabhi karega. Ek kiya tha, agar dukh laga tha. Ab dekhte hain ki hamara jo chintan hai, kisi ko koi maryada nahi dete. हम बहुत दुख भी था वो रोज रात में सोने नहीं पाए, बिकॉज आई हैड, नाउ इट सीम्स दैट द डिजीज इज बिकमिंग मोर कंटेजियस, और क्या करेगा आपको, आपको सुनने नहीं चाहते मिनिस्टर को पूछते हैं, उन्होंने जवाब नहीं देगा, ठीक है सर, आई विल एडजर्न द हाउस सर, अब ये हमारे सर बोलिए, आप बोलिए सर, अब जो है उदय बाबू बार बार उठ रहे हैं, मैं पटना, सुनिए बैठिए, मैं पटना गया, पटना में मैंने पढ़ा कि साहब क्या कहते हैं कि डीएपी का किल्लत है, हम वहाँ से आए, हमने पूछा हमने कहा कितना डिमांड है, कहा कि अक्टूबर में हमारे डिपार्टमेंट ने बतलाया कि सर अक्टूबर में जब खाद भेज रहे थे, तीन लोगों ने कहा कि अक्टूबर में बाढ़ है, 20 जिला पानी से घिरा हुआ है, इसलिए हमको नहीं चाहिए। उसके बाद नवंबर में इन्होंने डिमांड किया 6000 क्या कहते हैं कितना 60000 टन का सर इन्होंने डिमांड किया, और इनको भेजा गया है अभी तक 94000 टन, और उसके बाद सर 1,07,000 टन इस महीना में कहते हैं अभी तक मिल गया होगा, और ये मैं नहीं कह रहा हूं, इनके जो अफसर हैं, मैं नाम नहीं लेना चाहता हूं यहां हाउस में अफसर का, उनके अफसर ने आकर के सर्टिफाई करके लिखा है, मैं गया था पटना, मैंने चैलेंज किया, यदि रामविलास पासवान झूठ बोलता होगा तो हम इस्तीफा देंगे, मजा कर रहे हैं,
छोड़िए, प्लीज डोंट गो इनटू डिटेल्स, प्लीज डोंट गो इनटू स्टेटमेंट्स। इसलिए बोलिए, इसलिए सर, सर मैं जो चीज भी बोल रहा हूँ मैं ऑन रिकॉर्ड बोल रहा हूँ और रिसिप्ट, और रिसिप्ट के आधार पर बोल रहा हूँ। जितना सुनिए, जितने स्टेट का दिया गया है सर, सारे के सारे। ओके, प्लीज कंक्लूड, प्लीज कंक्लूड जी सर, प्लीज कंक्लूड मिस्टर मिनिस्टर, लेट मी कंक्लूड। अब कंक्लूड कीजिए। इसलिए सर, सर मैं आपसे इतना ही कहना चाहूंगा, ये जितने सदस्य उठे हैं सब सारे सदस्य को अपने अपने राज्य सरकार से पूछना चाहिए, अपने डिलीट कर देंगे हम चीफ मिनिस्टर के बारे में, डिलीट कर देंगे अपने अपने सदस्य को राज्य सरकार से पूछना चाहिए। आई विल डिलीट, यदि राज्य सरकार के पास में कम गया होगा तो केंद्र सरकार जिम्मेदार है, लेकिन राज्य सरकार के पास में गया है और डिस्ट्रीब्यूशन, और डिस्ट्रीब्यूशन ठीक से नहीं कर रहे हैं, ये राज्य सरकार की जिम्मेदारी है। डोंट मेंशन एनी स्टेट, इसको करना चाहिए। डोंट टेल, यू हैव गिवन द फिगर्स। आपने सर जो समय दिया, मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ। थैंक यू। आइटम 20A, स्टेटमेंट बाय मिनिस्टर श्री प्रियरंजन।